आज मैं बनाऊंगी चिकन कढ़ाई चिकन कढ़ाई की बहुत सारी रेसिपीज़ हैं और आ, बहुत सारे लोगों के डिफरेंट वर्जन हैं मेरे पास बहुत क्विक वर्जन है जो कि आप समझें आधे घंटे में इजीली आप ये कढ़ाई बना सकते हैं अच्छा इंग्रेडिएंट्स बताना शुरू करती हूँ मेरे पास आ, मैंने चिकन ली है चिकन कढ़ाई बनाने के लिए तकरीबन एक के मैंने छोटे पीसेस कर लिए हैं यानी आप समझे चौदह से सोलह पीसेस किए हैं मैंने ठीक है लेग्स पूरी रखी हैं बाकी जो है छोटे पीसेस हैं इस साइज़ के ठीक है इसके बाद मेरे पास है लहसुन अदरक दही टमाटर मैंने टमाटर यहाँ पे मेरे पास दो बड़े टमाटर मौजूद थे और इसके साथ मैं 400 हंड्रेड ग्राम्स का प्लम टमाटोज का केन जो है वो ग्रीन जॉइन का इस्तेमाल करूँगी मेरे पास कुछ मसालों में है नमक कूटी हुई लाल मिर्च गरम मसाला पाउडर धनिया पाउडर हल्दी लाल मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर इसके अलावा मैं कढ़ाई के अंदर जो मसाला बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ या जो मेरा एक समझें की इंग्रेडिएंट जिसे हम कहें वो ये है कि एक पीस एक टेबल स्पून ज़ीरा और एक टेबल स्पून धनिया को ड्राई रोस्ट करके मैंने कोट लिया है अपने हाथ से इसी हैंड इसके अलावा तो मैं कढ़ाई बनाने के लिए घी इस्तेमाल करती हूँ क्योंकि घी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है अगर आपके पास देसी घी मौजूद है तो और ज़्यादा मज़ा आएगा जैसे ही चिकन ने अपना रंग जो है वो थोड़ा सा बदल लिया है सफेद हो गई है अब मैं इसमें मैं डालने लगी हूँ लहसुन अदरक का पेस्ट दो टेबल स्पून और अब मैं इसे लहसुन और अदरक के साथ भूनूंगी और तो इसी स्टेज से जो है मैं दो हरी मिर्चें तोड़ के डालूंगी इसके बाद अब मैं इसमें डालने लगी हूं टमाटर

डिस्प्ले करती जा के, आई विल ऐड ऑल दिस स्पाइसेस इनटू द चिकन और दें यू विल मिक्स इट अब इस स्टेज पे जो मेरी चिकन है वो मुकम्मल तौर पर गल चुकी हुई है ठीक है और मेरे जो टमाटरों का जो पानी है मुझे वो ड्राई करना है और जैसे ये ड्राई हो जाएगा तो फिर मैं इसके अंदर दही डालूंगी क्या मैं इसको तेज़ आंच पे पकने के लिए छोड़ आई विल कीपाय फ्लेम एंड आई विल कवर इट कढ़ाई जो है बहुत अच्छी तरीके से भुन चुकी हुई है सारा घी जो है सेपरेट हो चुका हुआ है मसाला सारा अच्छी तरीके से मिक्सअप हो चुका हुआ अब हम डाल रहे हैं इसके अंदर अपना की इंग्रेडिएंट जो कि है कसूरी मेथी तकरीबन तो एक टेबल स्पून कसूरी मेथी हम इसमें इस स्टेज में डालेंगे और एक बार फिर तेज़ आँख पर बुनाई करेंगे तो बहुत अच्छी तरह घर चुकी हुई है कसूरी मैथी डालने के बाद हम करीब पाँच से छः मिनट अच्छी तरीके से मसाले को भूनेंगे बिल्कुल तैयार है हम गार्निश करेंगे धनिए और हरी मिर्चों के साथ